राम रसवाणी हमारे संग सुने राम कहानी। सोमर पवन सुत पावन नामु, अपने बस कर राखें रामु। बंदी मागध सूत गण, विरोध बधाय मत धीर। करन चवर लोग सब, हाय गए धन मन चीर। सोमर पवन सुत पावन नामु, अपने बस कर राखें रामु। धीर बुद्धि वाले बंदी जन तथा भाट पूर्व पुरुषों का यशोगान करने और सब लोग जिनके पास जो था हाथी घोड़ा धन मणि और वस्त्र निछावर करने लगे। झांझ मृदंग शंख सहनाई, भेरी ढोल दूध भी सुहाई। बाजै बहु बाजने सुहाए, जय तय जुगति मंगल गाए। झांझ मृदंग शंख सहनाई, भेरी ढोल और सुहावनी दूध भी बजने लगी। अनेक प्रकार के सुंदर बाजे बजने लगे और जहाँ तहाँ युक्तियाँ मंगल गीत गाने लगे। सखन सहत हरसि अतुरानी, सुखत धन पर जन पानी। जनक लयो सुख सोच बिहाई, पेरत थके थाय जन पाई। रानी सखियों सहित अत्यंत प्रसन्न हो गई, मानो सूखे धान पर पानी बरस गया हो। राजा जनक चिंता त्याग कर ऐसे सुखी हुए मानो किसी थके हुए तैराक को थाय मिल गई हो। श्रीहत भय भूपत धन टोटे, जैसे देवस दीप छब छोटे। सिए सुखाए बरनिय कह वाती, जान चात की पाए जल साथी। धनुष टूट जाने पर सब राजा ऐसे तेजहीन हो गए जैसे सूर्योदय से दीपक की शोभा नष्ट हो जाती। सीता जी के मुख का तो किस प्रकार वर्णन करूं, मानो पपीहे को स्वाति का जल प्राप्त हो गया हो। राम लखन बिलोकत कैसे, सहाय सहाय सकोर किशोर को जय। जैसे सतानंद जब आयो सुदीना, सीता गवन राम पह कीना। श्री रामचंद्र जी को लक्ष्मण जी ऐसे देख रहे हैं जैसे चकोर का बच्चा चंद्रमा को देखता हो। तब पुरोहित सतानंद जी ने ज्यों ही आज्ञा दी, सीता जी श्री रामचंद्र जी के पास चल पड़े। सोमर पवन सुत पावन नामो, अपने बस कर राखें रामो। उनके हाथ में सुंदर सखियां मंगल गाती हुई चली और सीता जी ऐसे चली कि जैसे कोई हंस की छौनी जाती हो। साथ में उनके अंगों से अपार शोभा प्रकट हो रही है। सखन मद सिय सोहत कैसे, छब घन मद महा छब जैसे। कर सरोज जय माल सुहाए, विश्व विजय शोभा जय छाए। सखियों के मध्य में श्री रामचंद्र जी सखियों के मध्य में सीता जी ऐसी शोभायाम थी जैसे छवि समूह के मध्य में महाशोभा विद्यमान हो। उनके हाथ में जयमाला ऐसे ही शोभा दे रहा था मानो संसार विजय की शोभा छा रही हो। तन सकोच मन परम ओछाहु, मूढ़ प्रेम लख पर न कहो। जाय समीप राम जब देखी, राय जन कुंवर चित अब रेखी। शरीर में संकोच किंतु मन में बड़ा उत्साह था। भीतरी प्रेम किसी को न दिखा। निकट पहुंचकर राम जी शोभा को देखा तो मानो जानकी जी चित्र लिखित के समान स्थित हो गईं। चतुर सखी लख का बुझाई, परिया बाहु जय माल सुहाई। सुनत जुगल कर माल वटाई, प्रेम विवश पहराए न जाई। तब एक बुद्धिमती सखी ने समझा कर कहा, इसको सुंदर जयमाला पहना दो। यह सुन दोनों हाथों से जयमाल उठाया तो सही, किंतु स्नेह के बस पहनाना नहीं जाता था। सोहत जन जुग जलज सनाला, सरसाए सवित देत जयमाला।
गावै छवे अवे लोक सहेले, सिय जय माल राम और मेले। उस समय ऐसी शोभा हुई कि मानो मंडलीयुक्त दो कमल चंद्रमा को चकोर के साथ विजयमाल देते हों। उस शोभा को देखकर सखियां गाने लगीं। इसी बीच सीता जी ने जयमाल पहना दिया। सोमर पवन सुत पावन नामो, अपने बस कर रखे रामो। राम रघुवर और जय माल, देख देव बरसाए सुमन। राम सकुचे सकल भुआल, जन बेलोक रव कुमुद गन। सोमर पवन सुत पावन नामो, अपने बस कर रखे रामो। श्री रामचंद्र जी के हृदय पर जयमाल देख देवताओं ने फूल बरसाए, जिसे देख समस्त राजा ऐसे संकुचित हो गए जैसे रात्रि विकासी कमल सूर्य को देखकर संकुचित हो जाते हैं। पोरे अरुबयों में बाजने बाजे, खल भय मलिन साध सब राजे। सोर के नर नर नाग मुनीसा, जय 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 कह दे असीसा। नगर और आकाश में बाजे बजने लगे, दुष्ट लोग मलिन हो गए और साधु जनों को प्रसन्नता प्राप्त हुई। देवता किन्नर मनुष्य नाग और मुनीश्वर सब जय जय करके कहकर आशीर्वाद देने लगे। नाचाए गावाए वैभव देवै तु बधूटी, बार बार कुसुमांजल छूटे। जय तह वे प्रवेद, जय तह वे प्रवेद दोन कराई, बंदी विरिदा बलि उच्चरई। देवताओं की स्त्रियां नाचने गाने और बारंबार फूलों की लड़ियां बरसाने लगी। ब्राह्मण लोग जहाँ तहाँ वीर ध्वनि करने और बंदी जन राजा जनक का स्मरण करने लगे। मह पाताल नाक जसु व्यापा, राम वरिसिय समंजौ चाप। कराए आरती पुर नर नारी, देन चावर बित विसारे। फिर जो श्री रामचंद्र जी ने धनुष को तोड़कर सीता को वर लिया, यह यश चारों ओर पाताल और पृथ्वी तल पर व्याप्त हो गया। नगर के स्त्री पर आरती करने और धन का मोह छोड़कर निछावर करने लगे। सोवत सिय राम के जोरी, सब सिंगार मनाओ एक ठोरी। सखी कहाँ प्रभु पद गहो सीता, करत न चरण परस यत बीता। उस समय सीता राम की जोड़ी ऐसी शोभायान हुई जैसी शोभा और श्रृंगार एक साथ हो। सखियों ने कहा है, सीते अब प्रभु का चरण पकड़ो। सखियों ने कहा है सीते अब प्रभु का चरण पकड़ो, परंतु अत्यंत भय के कारण वह उसके चरणों का स्पर्श नहीं करती थी। सोमर पवन सुत पावन नामो, अपने बस कर रखे रामो। गौतम तिय गत सुरत कर, नहीं परस पग पान। मन बिहसे रघुवंश मन, प्रीत अलौकिक जान। सोमर पवन सुत पावन नामो, अपने बस कर रखे रामो। अहिल्या की दशा का ख्याल करके सीता जी अपने हाथों से श्री रामचंद्र जी के चरणों का स्पर्श नहीं करती। उनकी इस अलौकिक प्रीत को जानकर राम जी हर्षित हुए। तब सिय देख भूपि अबुलासे, कूर कपूत मूड मन माखे। उठे उठे पर पहर सनाए अभागे, जय तय गाल बजावन लागे। तब सीता को देखकर राजा लोग ललचाने लगे। वे मूर्ख मन ही मन कुढ़ने लगे और अभागे उठ उठकर अपने अपने बिस्तरे पहनकर जहाँ तहाँ गाल बजाने लगे। ले ओ छड़ाए सिए कै को, धर बांधो नृप बालक दो। तोरे धनुष चाप नहीं सराई, जीवन हमें कुंवर को बरई।
कोई कहता सीता को छीन लो और को दोनों राजकुमारों को पकड़ कर बांध लो। धनुष के तोड़ने चाहे की मूर्ति नहीं होगी। हमारे जीते जी राजकुमारी को कौन बर सकता है। जो बेदे कछु भरे सहाई, जीतो समर सयत दो भाई। साधु भूप बोले सुनो बानी, राज समाज लाज लजानी। यदि राजा जनक कुछ सहायता करें तो दोनों भाइयों सहित युद्ध में इन्हें भी जीत लो। यह सुन सज्जन राजाओं ने कहा, ऐसे राज समाज को देखकर तो लाज भी लजाती है। बल प्रताप वीरता बड़ाई, ना के पिना कहे संग सिधाई। सो सूरता की अब काम पाई, अस बोध तो वेद मोहि मसलाए। तुम्हारा बल प्रताप वीरता बढ़ाई तो धनुष के साथ ही चली गई। वही पराक्रम है या और किसी से पा गए। यदि यही बुद्धि है तो जानो ब्रह्मा ने मुख में कालिख ही लगा दिया है। सोमर पवन सुत पावन नामु, अपने बस कर राखे रामु। देखाओ देखाओ राम नयन भर तज, ईर्षा मद को लखन रस पावक प्रबल, जान सलभ जन हो। सोमर पवन सुत पावन नाम, अपने बस कर राखे रामा। रे मूर्खो, ईर्षा और मद मोह को त्याग कर श्री रामचंद्र जी को नेत्र भर देख लो, नहीं तो लक्ष्मण जी का क्रोध प्रचंड अग्नि के समान है। जान बूझकर पतंग क्यों होते हो। बेनते बल जिम चाहे कागू, जिम ससो चाहे नांग अरे बागो। जिम चाहे कुशल अकारण कोई, सब संपदा चाहे शिव द्रोही। जैसे गरुण के भाग को कौआ खाना चाहे और जैसे सिंह के भाग को खरगोश लेना चाहे, जैसे बिना कारण ही शिव जी का शत्रु सुख और संपदा को प्राप्त करना चाहे। लोभी लोपुट लोलुप कल कीरत जाए, अकलंकिता की कामी लाई। हर पद विमुख परम गत चाहा, तस तुम्हारे लालच नर ना। जैसे लोभी लालची और पर धन हारी कीर्ति को कामी, निष्कंटकता को चाहे और जैसे भगवान से विमुख अच्छी गति चाहे। हे राजाओं, तुम्हारा लालच भी वैसा ही है। लोला हलो सुन सिए सकाने, सखी लवाए गई जय रानी। राम सुभाए चले गुर पाए, सिए सने वरनत मन माहे। उस कोलाहल सुनकर सीता जी शंकित हो गईं। तब जहाँ रानी थी सखियाँ उन्हें वहाँ ले गईं। श्री रामचंद्र जी सीता जी से स्नेह बखानते हुए गुरु जी के पास चले गए। रान सहित सोच बसु सिया, विधो विदित काय करनिया। भूप बचन पुन सुने ते होते तकहीं, लखन राम डर बोल न सकहीं। सीता सहित रानियाँ चिंता के बस हो गई कि देखो विधाता अब क्या करना चाहता है। लक्ष्मण जी राजाओं के वचन सुनकर क्रोध हैं, पर राम जी के भय से कुछ बोलते नहीं हैं। सोमर पवन सुत पावन नामू, अपने बस कर राखे रामू। आरोन नयन भ्रकुटी कुटिल, चितबत नृपाए सकोप। मनोमंत गज गन निरखे, सिंह किशोर चोप। सोमर पवन सुत पावन नामू, अपने बस कर राखे रामू। वे लाल लाल नेत्र टेढ़ी भौं से क्रोध युक्त राजाओं को ऐसा देखते हैं मानो मत वाले हाथियों को मारने के लिए कोई सिंह का बच्चा बड़े चाव से देखता हो। खर भर देखे बेकल परो नारे, सब मेल दाए वही पनगरे। तय अवसर सुन से वेदन भंग, आयो भृगु कुल
कमल पतंगा। ऐसी खलबली को देखकर नगर की स्त्रियां व्याकुल हो एक स्वर से राजाओं को गाली देने लगी। उसी समय शिवजी के धनुष को भंग हुआ जानकर परशुराम जी वहां गए। देख मही पे सकल सकुचाने, बाजे छपट जन लवा लुकाने। घोर शरीर भूप भव भल भ्राजा, वाल विशाल त्रिपुंड विराजा। उनको देख समस्त राजा लोग डर कर ऐसे छिप गए जैसे बाज को देखकर लवा पक्षी छिप जाता है। परशुराम जी के गोरे शरीर पर विभूति बड़ी शोभा दे रही थी और विशाल ललाट पर त्रिपुंड चंदन का खोर तिलक शोभा दे रहा था। शीस जटा सस बदन सुहावा, ऋष बस कछुक अरुण होआवा। भ्रुकुटी कोटिल नयन ऋष राते, सहजाओ चितवत मनहुर साते। उनकी सिर पर जटा और चंद्रमा का सा सुंदर मुख क्रोध के बस उकुल लाल हो गया था। भौहें टेढ़ी किए लाल नेत्रों से जिधर ही देखते बड़े क्रोधयुक्त होते थे। गृह सब कंधे और ब्याह विशाल, चार जने उमाल मृगशाला। कट मुनि बसन टो तूने दोई बांधे, धनुसर कर कुठार कल कांधे। उनका बैल के समान ऊंचा कंधा, चौड़ी छाती, लंबी भुजाएं थी जो सुंदर जनेऊ पहने थे। वे दो तरकश बांधे तथा हाथ में धनुष बाण और कंधे पर फरसा रखे हुए थे। सोमर पवन सुत पावन नामु, अपने बस कर राखे रामु। शांत बैर करनी कठिन, बरन न जाए स्वरूप। धर मुनि तन जन वीर, रसोयो जय सब भूप। सोमर पवन सुत पावन नामु, अपने बस कर रखे राम। उनका ऐसा वेश जो बड़ा शांत किंतु कार्य कठिन था कि जिसका वर्णन नहीं हो किया जा सकता। जहाँ सब राजा थे वे वहाँ मानो वीर रस शरीर धारण किए आया हो। लखन सिया राम चंद्र शंकर, हरि ओम जय जय सिया राम। संकट मोचन कृपा निधान, जय जय सीताराम। सियावर रामचंद्र की जय।